मिलिए स्निपेक्स एलिगेटर से ये दुनिया की सबसे खतरनाक राइफल है। ये राइफल इतनी शक्तिशाली है कि इसकी गोली 7 किलोमीटर दूर तक जा सकती है। इसमें जो गोली डाली जाती है वो कोई साधारण गोली नहीं है, बल्कि 57 मशीन गन की गोली है, जिसे आप मिसाइल भी कह सकते हैं। इस राइफल का वजन 25 किलो है, इसलिए इसे चलाने के लिए 2 लोगों की जरूरत होती है। इसकी लंबाई लगभग 6.5 फीट है, जो इसे दुनिया की सबसे बड़ी राइफल्स में से एक बनाती है। ये राइफल इतनी शक्तिशाली है कि इसे जमीन पर रखकर ही चलाया जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर